हेलो दोस्तों, पार्ट 1। आज निशु भाई अपने खेत में जुताई करने जा रहे हैं। वो अपनी फसल बेचकर अपना ट्रैक्टर मॉडिफाई करवाने वाले हैं, इसीलिए आज हम उन्हें खेत की जुताई करते हुए देखने वाले हैं। देख सकते हैं दोस्तों, निशु भाई ट्रैक्टर से खेत की अच्छे से जुताई कर रहे हैं। मिट्टी को पलटते हुए ट्रैक्टर ज़बरदस्त काम कर रहा है और खेत पूरी तरह तैयार हो रहा है। दोस्तों, आगे क्या होगा और ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन कैसा रहेगा, ये सब देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।